اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام کریم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے. جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر سانحہ پی اے سی شامل ہے. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے اندر حملہ کرنے والے وکلا کو گرفتار کر لیا گیا. عدالت کے اندر ان کی درخواست کی سماعت ہوئی. عدالت نے کیا کچھ کہا اس کے اوپر بات کریں گے. پھر اسلامیہ یونیورسٹی اسلام آباد کے اندر قتل ہونے والے نوجوان کی بھی بات کرنی ہے آج کے پروگرام کے اندر. اور پھر شیخ رشید کی ٹرین پر پڑنے والے انڈوں کا بھی ذکر کریں گے اور جانیں گے کہ کون تھا یہ انڈے مارنے والا اور کیوں کر اس نے یہ اپنا غصہ نکالا. آغاز کرنا ہے پروگرام کا اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا. بیرسٹر اسلم شیخ ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے. ناظرین، آج لاہور ہائی کورٹ کے اندر سماعت ہوئی. دو مختلف ججز نے اس کیس کو سننے سے انکار کر دیا. پی آئی سی کے اندر ہونے والے مبینہ حملے کے حوالے سے یہ کیس تھا. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر نعیم اختر موجود ہیں، ان سے اپڈیٹس جان لیتے ہیں کہ اب تک کی کیا صورتحال ہے، کیا وکلا کی ضمانت ہو گئی اور عدالت نے کس قدر سرزنش کی ہے وکلا صاحبان کی. جی نعیم اختر. جی بالکل رائے صاحب، آج لاہور ہائی کورٹ میں گرفتار وکلا کی درخواست ضمانت پر بحث ہوئی، جس پر عدالت شدید جسٹس علی باقر نجوی نے شدید اظہار کیا. سرب اظہار برمی کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ کو جرت کیسے ہوئی اسپتال پر حملہ کرے. آپ نے اسپتال پر حملہ کیا، جس پر کیا آپ یہ ایک بھی وضاحت دے سکتے ہیں کہ آپ نے کیوں حملہ کیا؟ جس پر جسٹس انوار الحق بنو نے کیا کیا اس پر اس کی بھی توقع ہے کسی بار کے کونسل ممبر کا بار کونسل کا لائسنس خارج کیا جائے گا. جس پر اعظم عزیز انتار نے کہا کہ ہم نے ٹی وی پر پروگرام پر مذمت بھی کی ہے. اور نہیں مختار، آج کافی زیادہ ریمارکس دیے گئے، آبزرویشن دی گئی. عدالت نے یہ بھی کہا کہ وکلا کے اندر کالی بھیڑے موجود ہیں. اوکے فائن، بہت اہم آبزرویشن تھی. اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ چونکہ بینچ جو ہے وہ بار کا کسٹوڈین بھی ہوتا ہے، اس کو یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا بار پراپر انداز کے اندر کام کر رہی ہے یا نہیں. سو انہوں نے اپنے ادارے کو سمجھایا بھی اور ان کو بتایا بھی کہ ان کا کس انداز کے اندر انہیں کام کرنا چاہیے. لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان وکلا کی ضمانت ہو گئی اور کیا کہا ڈویژن بینچ نے؟ یہ وکلا کی ضمانت نہیں ہوئی رائے صاحب. عدالت نے وکلا کی درخواست ضمانتوں پر 16 دسمبر تک تاریخ ڈال دیا. 16 دسمبر کو عدالت نے سی سی پی اور لاہور سے رپورٹ طلب کر لی ہے کہ کتنے وکلا گرفتار ہوئے ہیں اور رپورٹ عدالت کو بتائی جائے. سماعت کے دوران اعظم نذیر تارڑ نے کہا تھا کہ ہمارے وکلا پر تشدد کیا گیا ہے، ان کا میڈیکل نہیں کرایا جا رہا. جس پر عدالت نے حکم جاری کیا کہ ان کا میڈیکل کرایا جائے اور 16 دسمبر کو سی سی پی اور لاہور سے رپورٹ طلب کر لی ہے. بہت بہت شکریہ نعیم اختر آپ کا. وکلا جب وہ پہنچ رہے تھے پی آئی سی کے اندر تو ان وکلا کا کہنا کیا تھا؟ جلوس کے اندر کس قسم کی زبان انہوں نے استعمال کی؟ یقیناً یہ زبان قابل اعتراض ہے. وکلا کی جانب سے 7-8 کلومیٹر کا سفر کر کے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی پہنچنا اور ہسپتال کے باہر اگر وہ صرف احتجاج بھی کرتے تو یہ بھی قابل اعتراض تھا، کیونکہ مہذب قومیں تو ہسپتالوں کے باہر ہارن نہیں بجاتی ہیں. ہارن کو بجانا جو ہے وہ معیوب سمجھا جاتا ہے. چاہے جائے کہ آپ ہسپتال کے باہر پہنچے، آپ نے نعرے بازی کی اور پھر مبینہ طور کے اوپر آپ نے ہسپتال کے اندر حملہ بھی کیا. جو فوٹیجز آئی ہیں اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ وکلا دروازہ توڑ کے اندر جاتے ہیں. اور پھر ایک فوٹیج ایسی بھی ہمیں نظر آئی کہ جس میں دیکھا گیا کہ نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف چھت پر کھڑا ہوا وکیلوں کے اوپر پتھر برسا رہا ہے اور وہ پتھر لگنے سے کئی وکلا زخمی بھی ہوئے. ہمارے ساتھ بیرسٹر اسلم شیخ موجود ہیں. بیرسٹر صاحب، کیا کہیں گے آپ؟ کون سا ایونٹ پہلے ہوا، کون سا ایونٹ بعد میں ہوا، یہ بعد کی بات ہے، لیکن جس انداز کے اندر آپ لوگ ہسپتال گئے کہ آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ آج عدالت نے بھی یہ پوچھا کہ آپ نے ہسپتال کے اوپر حملہ کیا، کہ آپ جنگ کی تیاری کے لیے گئے تھے. جب یہ سوال پوچھا گیا تو اعظم نذیر تارڑ جو کہ ضمانت کے لیے وہاں پر موجود تھے ان وکلا کی جانب سے، تو ان کا کہنا تھا نہیں ہم جنگ کے لیے وہاں نہیں گئے تھے، جس پر عدالت سخت برہم ہوئی اور ان کا کہنا تھا کہ ہاں آپ جنگ کے لیے ہی گئے تھے، کیونکہ بہت سارے ایسے وکلا بھی نظر آئے جو فائرنگ کر رہے تھے. آپ کو وہ فوٹیج دکھاتے ہیں، وہ فوٹیج دیکھ لیجیے. میں ٹک ٹاک نہیں کہا، یہ ڈاکٹر کی موت ہے، یہ سمندر دیکھو ڈاکٹر. عبداللہ نے
हाँ जी जी आज होगा बाईपास, आज स्टंट देंगे तुम्हें। तुझे जाने आज तो हमें जाने का, आज तुझे पता लगेगा पत्थर कैसे रोते हैं। ये बट जीता समंदर से तेरी मौत का डॉक्टर इरफान साहब, तू तो गयो तू तो गयो। ये देख हमारा लश्कर, रेलवे थी रुक लाइव लाइव आया डॉक्टर ने समुंदर दिखा रहे हैं। डॉक्टर तेरी शामत आई भट साहब आपकी जानेब मुझे आना है। आपने ये फुटेज देख ली, आपके काले कोट वाले दोस्त, आपके भाई, आपके जूनियर्स किस किस्म की जुबान इस्तेमाल कर रहे थे, वे मथे रंग देंगे। व्हाट इज दिस, क्या ये पढ़े लिखे लोगों की जुबान है? असी आज स्टंट पावांगे, हमने आज दिल के ऑपरेशन करने। मेरा ख्याल है कि ये पढ़े लिखे लोगों वाली ना तो जुबान है ना ये रवैया पढ़े लिखे लोगों वाला है, लेकिन अस्पताल के अंदर से भी जो कुछ हुआ उसको भी किसी तरह जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। और ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान के भांजे भी इस प्रोटेस्ट के अंदर शामिल थे, और जब गाड़ी को आग लगाई गई तो वो पास खड़े हुए खड़े तमाशा देख रहे थे। ये फुटेज पूरी दुनिया ने देखी, और फिर इमरान खान के भांजे की जानिब से एक ट्वीट भी आया, उसके अंदर उन्होंने माजरत की, उन्हें इस सारे मामले के ऊपर शर्मिंदगी और पशेमानी भी थी, और अब ये सुनने में आया है कि उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस भी सरगर्म अमल है। सो हमारे रिपोर्टर इस वक्त खुर्रम मलिक हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद है, उनसे पूछ लेते हैं कहां कहां छापा मारा और कितने छापे मारे गए। जी खुर्रम मलिक। हाँ जी बिल्कुल, ऐसा दो रोज कबल पीआईसी के बाहर जो है इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो है बुकला गर्दी का एक पेश आया था। आपको बताएं कि पुलिस की जानिब से जो तयशुदा लिस्ट है उसके मुताबिक जो है 83 के करीब बुकला को जो है वो गिरफ्तार किया जा चुका है, लेकिन राय साहब जो लिस्ट में अभी शामिल नहीं है, जो जराए हमें बताते हैं तकरीबन 150 से जायद जो है वो गिरफ्तारियां अमल में लाई जा चुकी है। मुख्तलिफ लाहौर के थानों में, फैसल टाउन में गिरफ्तारियां अमल में लाई गई है, उसके साथ साथ मजांग आप बता रहे हैं कि गिरफ्तारियां, जबकि जो सरकारी तौर के ऊपर है वो 81 गिरफ्तारियों को तस्लीम किया जा रहा है। पुलिस कह रही है कि 81 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि आपका कहना यह है कि गैर सरकारी इदादोशुमार जो सामने आए हैं वो 150 के करीब है। हाँ जी बिल्कुल, ऐसा पुलिस के मुताबिक जो है वो 81 बताया जा रहा है, 81 बताया जा रहा है, लेकिन जराए के मुताबिक जो हमें इतलात मसूल हो रही है तकरीबन 150 से जायद वकला को जो है वो मुख्तलिफ मकाम पर जो है वो गिरफ्तार किया जा चुका है, और जिन्हें हवालातों में ही थानों की हवालातों में जो है वो रखा गया है। उसके साथ साथ सबसे अहम राय साहब आज जो सबसे अहम गिरफ्तारी जो अमल में लाई जाने की कोशिशें की जा रही है वो है वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के जो भांजे हैं हफीजुल्ला न्याजी के बेटे हैं उनकी हसन न्याजी, उनकी गिरफ्तारी का जो है वो सिलसिला अभी तक किया जा रहा है, लेकिन अभी उनके घर कुछ देर कबल इन्वेस्टिगेशन विंग की जानिब से जो है एक छापा मारा गया है जमान पार्क, लेकिन वो अपनी रिहाइश में मौजूद ना होने की वजह से उनकी गिरफ्तारी जो है अमल में नहीं लाई जा सकी, ऐसा बताना है इन्वेस्टिगेशन डीआईजी का। डीआईजी की जानिब से कहा जा रहा है कि जदीद टेक्नोलॉजी का जो है इस्तेमाल किया जा रहा है, जल्द जो है वो हसन न्याजी को जो है गिरफ्तार कर लिया जाएगा, उनकी लोकेशन ट्रेस की जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका खुर्रम मलिक। मुख्तलिफ सियासतदानों ने इस हवाले से क्या कहा वो आपको सुनवाते हैं। फरदौस आशिक अवान जो कि वफाकी वजीर इत्तलात है, उन्होंने हसन न्याजी की गिरफ्तारी के हवाले से क्या कहा वो सुन लीजिए। वजीर आजम पाकिस्तान ने इस प्रोपोगंडे से निपटने के लिए, क्योंकि ये किसी हकूमत की साख के साथ जुड़ा इशू नहीं है, ये पाकिस्तान की परसेप्शन के साथ जुड़ा इशू है, और जब हम ओवरऑल दुनिया को पाकिस्तान का एक रोशन ख्याल चेहरा दिखाते हैं और दुनिया के सामने एक बदला हुआ पाकिस्तान जहां टूरिज्म के लिए उसको एक फ्रेंडली मुल्क के तौर पे मुतारफ करवाया जा रहा है, जहां इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के लिए पाकिस्तान के दरवाजे पहली दफ़ा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के साथ जुड़े, वो वार्म वेलकम करते हुए वो दरवाजे अपने इन्वेस्टर्स के लिए खुल रहे हैं, जहां आपकी बैनल क़वामी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की वो टीमें और इंस्टीट्यूशंस जो हैं पाकिस्तान की मईशत को दुरुस्त सिमत में जाता देख रहे हैं। और तो और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से भी हसन
کی گرفتاری سے متعلق سوالات کیے گئے۔ شاہ محمود قریشی نے بھی یقین دہانی کروائی کہ ان سے قانون کے مطابق نپٹا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی کا کیا کہنا تھا وہ بھی سن لیجیے۔ دیکھیے دونوں بڑے اہم طبقے ہیں، وکیلوں کی اپنی اہمیت ہے، ڈاکٹروں کی اپنی اہمیت ہے، دونوں کے بغیر معاشرہ آگے چل نہیں سکتا۔ جو لاہور کا واقعہ ہے، میں تو ملک سے باہر تھا، میں نے آ کے سنا ہے اور پڑھا ہے اخبارات میں، سچی بات ہے ہر پاکستانی کو اس کا صدمہ ہے۔ صدمہ اس لیے ہے کہ یہ دونوں طبقات ہم میں سے پڑھے لکھے طبقوں میں شمار ہوتے ہیں اور باوقار لوگ ہیں۔ اگر کہیں غلط فہمی ہو بھی گئی تھی اور کسی نے تجاوز کیا تھا تو اس کا قانونی راستہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری خواہش ہے کہ یہ مسئلہ خوش اسلوبی سے حل ہو۔ مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب اس ساری صورتحال کا بہت زیادہ مزہ لے رہی ہیں۔ انہوں نے کس انداز کے اندر اس سارے واقعے کو بیان کیا اور ان کا مطالبہ کیا ہے، ذرا وہ بھی سنیں۔ آج 3 دن سے ہسپتال بند ہے، اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ سب سے پہلے تحقیقات کرائی جائے، حسان نیازی کو گرفتار کیا جائے اور پی آئی سی کو فوری طور پر انسیل کیا جائے اور معافی مانگی جائے جو پی آئی ڈی کا خرچے کے اوپر کاغذ لہرا کر الزام لگایا کیا، پورے ملک کی جگ ہسائی کی گئی، ڈاکو اور چور کہا گیا اور آج سرکاری جواب میں 1 روپے کی ریکوری نہیں ہے۔ جی بیرسٹر صاحب، صورتحال آپ کے سامنے ہے، کانسپریسی تھیوریز چل رہی ہیں، کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ وکلا کا انیشیٹو نہیں تھا، وکلا وہاں جا کر صرف نعرے بازی کرنا چاہ رہے تھے، اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا چاہ رہے تھے، کیونکہ ان کی ایف آئی آر کے مطابق جو ملزمان تھے ان کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ لیکن یہاں پر بھی بات یہ ہے کہ اگر آپ کی صلح ہو گئی تو پھر وہ گرفتاری کا معاملہ کہاں سے آ گیا، اور جو کانسپریسی تھیوری ہے وہ یہ ہے کہ شاید آنے والے کچھ ماہ کے اندر وکلا کی تنظیمیں، وکلا کے گروہ اس حوالے سے تیاری کر رہے تھے کہ کوئی میسو موو چلائی جا سکے اس حکومت کے خلاف، اس حوالے سے وکلا کا امیج خراب کرنے کے لیے کچھ نادیدہ ہاتھوں نے، کچھ نادیدہ قوتوں نے یہ تمام تر معاملہ سٹیج کیا اور وکلا کے اندر ان کے کوٹ پہن کر اس سارے موب کے اندر وہ شامل ہوئے اور انہوں نے جا کر یہ ہنگامہ آ رہی کی۔ یہ ایک کانسپریسی تھیوری ہے، لیکن اس حوالے سے کوئی ثبوت منظر عام پر نہیں ہے، کیا کہیں گے آپ، کوئی جسٹیفیکیشن؟ جی بہت شکریہ، سب سے پہلے تو آپ کا، آپ دیکھیے کہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ صرف ماضی قریب میں جب ہمارے ملک کے پرائم منسٹر صاحب دھرنا دیے ہوئے تھے تو انہوں نے پی ٹی وی حملہ کیس میں وہ نامنیٹڈ ملزم ہیں، اس کے ساتھ پارلیمنٹ ہاؤس پر حملے کے اندر نامنیٹڈ ملزم ہیں، کیا ان لوگوں کو سزائیں ہوئی، عدالتوں میں یہ پیش ہوئے، ان لوگوں نے اس چیز پر قوم سے معافی مانگی؟ جب یہ کہا جاتا ہے کیا یہ ہم سمجھے بیر صاحب معذرت کے ساتھ، تو پھر ہم یہ سمجھیں کہ یہ انسپریشن تھی اس سے اور آپ اقبالِ جرم کر رہے ہیں؟ میں وہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ انسپریشن بالکل نہیں تھی، مسئلہ صرف یہ تھا کہ کیا قوم کے بڑے لوگوں نے ان چیزوں کو ختم کرنے کی کوشش کی، کیا قوم کو یہ میسج دیا کہ اس طرح کے موب اکٹھے کرنا، اس طرح اکٹھے ہو کر کسی جگہ جانا یا احتجاج کرنا، اس کی کوئی لمٹس، کوئی باؤنڈری، قانون جو ہمیں اختیارات دیتا ہے اس کے اندر رہ کے کام کرنا، تو ایسا نہیں کیا گیا۔ اب اس میں یہ ہوا کہ جب وکلا نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہر طریقے سے، وہ آئی جی کے پاس گئے، چیف سیکرٹری کے پاس گئے، پولیس کے پاس گئے، تو آپ نے دیکھا کہ ان کے جو 10 ریکوائرڈ ملزمان تھے ان کو آج تک گرفتار نہیں کیا گیا۔ لیکن اور صرف سنگل ہینڈ صرف نہیں، صلح دیکھیں، صلح جو ہوئی ہے وہ بالکل آخر میں ہوئی ہے، اس سے پہلے تک احتجاج چلتے رہے ہیں، اور جب صلح ہونے کے بعد ایک تمسخر اڑایا گیا ایک ادارے کا، وکلا کا، ایک پروفیشن کا، اور یہ طریقہ کار اختیار کیا گیا کہ شاید وکلا جو ہیں وہ انتہائی گھٹیا قسم کی جو پروفیشن رکھتے ہیں یا ان کے معاملات جو ہیں وہ بالکل ہی کسی جوگے نہیں ہیں۔ آپ دیکھیں وہ کس طرح کی بہودہ شاعری کی گئی ہے۔ آپ اس بات پہ یقین رکھیے اور اطمینان رکھیے کہ وکلا اس معاشرے کا انٹلیکٹ ہے، اس معاشرے کا دانش ہے، کالے کوٹ کو ایک تقدس کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، لیکن آج خود عدالت نے یہ کہا کہ آپ کی صفوں کے اندر کالی بھیڑے موجود ہیں، سو آپ لوگوں کو ان کالی بھیڑوں کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ اور مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگ تو قانون کے پاسدار ہیں، آپ قانون کی بالادستی کے لیے کام کرتے ہیں، اگر کوئی آپ کا ایسے تمسخر اڑائے، اگر کوئی اس طرح آپ پہ پھپتیاں سے، تو کیا اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہنچ کے آپ سٹرائک کریں، وہاں پہنچ کے آپ ان کو تشدد کا نشانہ بنائیں؟ کہاں کا یہ قانون ہے اور کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ یہ بالکل اس واقعے کا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو وکلا رہنما ہیں بڑے بڑے سب نے مذمت کی ہے کہ وہاں جانا اور وہاں پر اس طرح کا واقعہ ہونا انتہائی قابل مذمت ہے،
लेकिन बात यह है कि उस वाकये का रंग किस तरह दिया जा रहा है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आप पूरा मीडिया उठा के देखें तो आपको यही एकतरफा तस्वीर नजर आएगी। मीडिया की दो आंखें होनी चाहिए वो बराबर, क्योंकि मेरा ख्याल है कि दिन टीवी और बिलखसूस हमारा प्रोग्राम क्राइम वॉच, इसके अंदर हमने वुकला रहनुमाओं को रोजाना बुलाया है और उनसे गुफ्तगू की है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू लिया है, लेकिन इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि एक शख्स अगर गैर कानूनी हरकत कर रहा है तो उसका जवाब गैर कानूनी हरकत से देना चाहिए या फिर कानून की किताबें उसका हल कुछ और बताती हैं। जी कानून जो है उसका इंतजार किया जाता रहा, कानून के लिए दरवाजे खटखटाए जाते रहे, और उस दिन भी कानून जब यहाँ से वुकला चले हैं 7-8 किलोमीटर का, जैसे आपने इंटरव्यू में कहा, सफ़र तय करके, कानून कहाँ था? कानून ने तो किसी को नहीं रोका रास्ते में, कानून सोया हुआ था उस वक्त। और जो हमारी इंतज़ामिया है, बदकिस्मती से वो देखें कि वो तमाशा देखना चाह रही थी, शायद उन्हें इंतज़ार था कि कोई बड़ा धमाका हो तो उसके बाद जिस तरह पहले वाकयात में आप देखें कि मौके पर पुलिस का ना पहुंचना, मौके पर इंतजामिया का ना जागना, तो ये सारी नाहली हुकूमत की नजर आती है। आप, मुझे यूं लगता है कि आप जस्टिफाई नहीं कर पा रहे इस साइड सूरत हाल को। आपका अंदर जो है, आप एक माशाल्लाह एक प्रोफेशनल लॉयर हैं, सीनियर लॉयर हैं, आपका अंदर आपको जो है वो इस बात पर कायल नहीं कर पा रहा कि आप इस सारी सूरत हाल की वकालत करें, इस सारी सूरत हाल के हक में दलाइल दे सकें। आपके दलाइल में मुझे जान नजर नहीं आ रही। नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये सानहा हुआ ही क्यों। बात यह है कि जब इन सानहा को रोकने के लिए बहुत से ऐसे इकदाम करने चाहिए थे हुकूमत को। आज आप देखें कि जो हुकूमत की हुकूमत, वकील साहब फिर माफी के साथ, हुकूमत की नेग्लिजेंस, हुकूमत की कोताही या हुकूमत किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी का हिस्सा थी, ये अलग बातें हैं, लेकिन आप तो कानून के पासदार हैं, कानून को आपसे बेहतर कौन समझता है? आप लोग कानून पढ़ाते हैं, आपका वकील तैयार करते हैं, आपके शागिर्द जो है वो इस फील्ड के अंदर आते हैं, फिर आप लोग जजेस भी बनते हैं, फिर आप कानून फराहम भी करते हैं। आपकी जानिब से इस किस्म का रवैया, मैं समझता हूं कि हम वो लोग जो समझते हैं कि वुकला इस मुआशरे का इंटेलेक्ट है, वुकला इस मुआशरे की दानिश है, वुकला इस मुआशरे को इंसाफ फराहम करते हैं, हम लोगों के सर भी शर्म से झुके हैं। ऐसा ही है, मैंने कहा पहले ही कि जो हमारे तमाम वुकला बड़े रहनुमा जो है वो सारा इस चीज़ को आके कंडेम कर चुके हैं। वो किसी भी तरह जस्टिफाई हम लोग नहीं कर रहे कि वाकया हुआ है, लेकिन उसके जो आफ्टर मार्थ है उनके बारे में हम बात करना ये चाह रहे हैं कि वो वाकयात को कंट्रोल किया जा सकता था, वो वाकयात के ऊपर बात की जा सकती थी, उनके ऊपर हमने बड़े खुले दिल के साथ बगैर उन लोगों को डायरेक्टली सुने हुए मीडिया पर आकर जब डॉक्टर साहिबान ने माफ़ी का अपनी रिक्वेस्ट रखी तो हम लोगों ने खुले दिल के साथ उनको माफ़ कर दिया। अब उसके बाद ये था कि जो हम अब जो डॉक्टर साहिबान की तरफ सीनियर डॉक्टर्स थे, मिनिस्ट्री ऑफ जो हेल्थ है उनकी तरफ से या मिनिस्ट्री ऑफ लॉ की तरफ से, ये सारा जेस्चर आना चाहिए था दोनों तरफ से। वकील साहब आपके लिए सवाल छोड़े जाता हूं, वक्त है ब्रेक का, सवाल आपके लिए छोड़े जाता हूं कि अगर आपकी दाद रसी ना हो तो फिर अल्टीमेट हल आप यही बता रहे हैं कि इस तरह करना चाहिए, डंडे लाठियां सोटियां और फिर गन्स हाथ के अंदर लेकर पुलिस की गाड़ी को जला दिया जाए, अस्पतालों के अंदर हमले कर दिए जाए, लोगों को पकड़ पकड़ कर घसीटा जाए, क्या इसका हल ये है? वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आऊंगा तो बशीर शेख साहब यहीं से आगाज करेंगे और यही सवाल आपसे इसका जवाब लेंगे। वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, बैरिस्टर असलम शेख हमारे साथ मौजूद हैं, वकीलों के नुमाइंदे हैं, और इनसे जान लेते हैं कि जब आपकी दादरसी ना हो रही हो, जब आपके मुल्ज़िमान को गिरफ्तार ना किया जा रहा हो, जब आप सुलह के बाद एक मेज के ऊपर बैठकर मामलात को खत्म कर दें और उसके बाद कोई आपका तमस्खुर उड़ाए, कोई आप फप्ती कसे, तो क्या उसका हल यही है कि आप वहां जाकर हमला कर दें, अमलाक को आग लगाएं, शीशे तोड़ दें, मरीजों की ऑक्सीजन मास्क उतार उतार कर फेंके? यह कहा गया है डॉक्टरों की जानिब से, लेकिन मेरा दिल ये बात नहीं मानता कि किसी वकील ने ऐसी हरकत की होगी, क्योंकि इंसान तो ये लोग फिर भी थे। जी बैरिस्टर साहब, मैं सबसे पहले ये क्लियर कर दूं कि इस सारे वाकये में वुकला जो कम्युनिटी है वो विक्टिम है, उनको आप अग्रेसिव बनाकर ना पेश करें। आपसे ये मेरी दरख्वास्त है, मीडिया से भी और आपसे भी। सबसे पहले बात यह है कि अभी तक मामला यह सब जुडिस है, हमारी जो सीनियर वुकला रहनुमाओं ने उन्होंने ये मुतालबा किया है कि एक जुडिशियल कमीशन बनाया जाए जिसके अंदर इंडिविजुअली फुटेज देखकर ये तायुन किया जाए कि उसमें ओरिजिनल वकील कितने हैं जिन्होंने ये वाकया किया है। जो कॉन्सपिरेसी थ्योरी जो चल रही है वो यही है कि इस सारे वाकये को हवा देने के लिए कुछ ऐसे अनासिर शामिल किए गए हैं जिनमें वकील बिल्कुल नहीं है, वो उनको देखा जाए। टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर जो साहब चल रहे हैं, जो कह रहे हो मथे रंग देंगे जी, इसके बारे में भी आपके पास और मेरे पास फिल वक्त कोई ऐसा जादू या कोई मशीन नहीं है जो उनकी शनाख्त की जा सके कि ये हमारे रजिस्टर्ड वकील हैं या नहीं है।
ये सारा चूंकि मॉब एक इकट्ठा हो गया, मॉब एक इकट्ठा हो गया, 7-8 किलोमीटर का सफर तय हुआ, अब वहां आकर कौन कौन इसमें शामिल हुआ और किस किस के क्या मकासद थे, ये सारा तय करना इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का काम है। और इमरान खान साहब के जो भांजे पास खड़े हुए गाड़ी को आग लगवा रहे हैं वो भी वकील नहीं है जी, वो बिल्कुल है, लेकिन उनका उनका जवाब देना अब उनके मामू का काम है कि जो जो इस वक्त पूरी इंतजाम लेकिन वो काले कोर्ट के अंदर थे, बाहर जवाब दे, ऐसा ही वो खुद भी जवाब दे हैं, बाहर भी जवाब दे उनके लिए, लेकिन उनकी उनका ये है कि उनका एक्शन किस हद तक सवियर है। कानून के अंदर ये देखा जाता है कि किसी का किसी जगह पर जाना तो साबित हो जाता है, वहां पर जाकर कार्रवाई में किस हद तक, यानी कि आप वो मथे रंग दिया से जो है वो अपने आप को अलग कर रहे हैं, बाकी इस मुद्दे को आप फोन करते हैं। अब जान लेते हैं कि इस वक्त पीआईसी की सूरत हाल क्या है। आज सुबह डॉक्टर यास्मीन राशिद जो कि मशीर सेहत है, उनका कहना यह था कि 24 घंटे के अंदर पीआईसी को खोल दिया जाएगा। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पाकिस्तान का एक अहम तरीन अस्पताल है, बिलखसूस पंजाब के लोगों के लिए, पूरे पंजाब का पाकिस्तान भर से लोग पीआईसी के अंदर आते हैं, लेकिन पीआईसी में सिर्फ एक इंतहाई निगहदाश्त की जो वार्ड है वो काम कर रही है, बाकी तमाम अस्पताल बंद है, क्योंकि डॉक्टर्स का कहना यह है कि वी आर नॉट ऑन स्ट्राइक, हम हड़ताल पर नहीं है, लेकिन इक्विपमेंट मशीनरी जो है वो खराब हो चुकी है। अब सूरत हाल क्या है, क्या इक्विपमेंट दुरुस्त कर लिया गया है, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर इब्ने अली अशरफ मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी इब्ने अली, राय साहब बिल्कुल आपने ठीक कहा कि या डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जो 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया था, इस पर जो है वो वजीर आला पंजाब ने भी ये कहा था कि आज शाम तक जो है वो पीआईसी की जो इमरजेंसी है उसको फौरन खोला जाए, तो उसकी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। अब से थोड़ी देर बाद जो है वो एक मशल बरदार रैली निकाली जाएगी जो कि सर्विसेज अस्पताल से लेकर जो है वो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के इमरजेंसी के गेट तक होगी, जिसमें जो है वो कल जो वाकया पेश आया है उसमें जो लोग जहां पर नहीं हो सके उनके लिए जो है वो इजहार ताजियत किया जाएगा, और इसके साथ साथ इसमें पैरामेडिक स्टाफ और मेडिकल के लोग डॉक्टर्स शामिल होंगे। राय साहब तमाम लोग जिनका ताल्लुक जो है वो ग्रैंड हेल्थ अलायंस से है, जिसमें पैरामेडिक्स हैं, नर्सेज हैं, डॉक्टर्स हैं, तमाम मकबा फिक्र के लोग जिनका ताल्लुक मेडिकल की फील्ड से है वो इसमें शामिल होंगे। चेयरमैन पीआईसी खुद जो है वो इसकी रैली की क्यादत करेंगे, और कभी इम्कान ये भी है कि कुछ सीनियर वकला भी जो है वो जो इस बात को कंडेम कर रहे हैं वो भी इसमें शामिल होंगे। और ये ग्रैंड हेल्थ अलायंस की जानिब से ये भी एक अलामिया जारी किया गया है कि अगर कोई वकील इसमें शामिल होना चाहता है तो उसे किसी किस्म की जो है वो रिटेलिएशन का सामना नहीं करना पड़ेगा। गुड जेस्चर के तौर पर जो है वो उनकी खुली दावत है कि वो इसमें दाखिल हों और इस जो वाकया पेश आया है उसकी भरपूर तरीके से मजम्मत करें। 8 बजे के करीब इब्ने अली अशरफ, आज एक मुअज्जज अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स भी सामने आए जिसमें वकला को ये कहा गया कि आप लोगों को अस्पताल जाना चाहिए, आप फूल और मिठाई लेके जाएं और मामले को रफा दफा करें, क्या उसका कुछ असर नजर आ रहा है, क्या कुछ बर्फ पिघली है डॉक्टर्स की जानिब से भी, वो माफी तलाफी के लिए तैयार नजर आते हैं? जी बिल्कुल, कुछ लोग जो हैं वो इस हवाले से इस राय का इजहार कर रहे हैं कि यकीनन जो है वो आप इस मामले को खत्म होना चाहिए, क्योंकि दोनों ही कहीं ना कहीं जो है वो माशरे के पढ़े लिखे और ताकतवर तबकों में शामिल होते हैं, दोनों डॉक्टर और वकला, तो इसलिए जो है वो इसमें नुकसान सिर्फ और सिर्फ मरीजों का हो रहा है। अदलिया की बात की जाए वहां की हद तक भी, और दिलखसूस अस्पतालों की बात की जाए और दिल के अस्पताल में मरीजों को राय साहब 3 दिन से इलाज नहीं मिल रहा, रोजाना की बुनियाद पर 10,000 मरीजों की इमरजेंसी में आमदोरफ्त है, जिसकी वजह से जो है वो लोगों का इलाज मुतासिर हो रहा है। आज 8 बजे उस रैली के बाद इमरजेंसी को खोल दिया जाएगा और प्रॉपर फंक्शनिंग होगी इमरजेंसी का। बहुत बहुत शुक्रिया इब्ने अली अशरफ आपका, आपने हमें ये बताया कि आज रात 8 बजे के बाद इमरजेंसी को खोल दिया जाएगा, रोजाना 10,000 से जायद पेशेंट सिर्फ इमरजेंसी के अंदर आते हैं, 10,000 मरीजों का 3 रोज से इलाज नहीं हो रहा, इसका जिम्मेदार कौन है, क्या ये वकला साहिबान जो यहां पर पहुंचे और उन्होंने एहतजाज किया वो इस बात के जिम्मेदार हैं, या वो डॉक्टर और पैरामेडिक स्टाफ है जिसके पास छतों के ऊपर वाफर मिकदार के अंदर ईंटें मौजूद थी, ये ईंटें कहां से आ गई, ये वो सवाल है जो मेरा ख्याल है कि इन्वेस्टिगेशन के अंदर ही क्लियर हो पाएगा कि इतनी बड़ी तादाद के अंदर ईंटें छत के ऊपर पहुंच कैसे गई, क्या पुलिस ने पहले डॉक्टर्स को यह मुतला कर दिया था कि एक बहुत बड़ा डॉक्टरों का हजूम बुकला का हजूम पीआईसी की जानिब आ रहा है, और उस सूरत हाल के पेशे नजर ये ईंटें ऊपर इकट्ठी की गई थी।
और अगर ये ईंटें छत के ऊपर इकट्ठी की गई थी तो क्या ये जिम्मेदारी इंतजामिया की नहीं बनती थी कि वुकला को दूर ही रोक लेती? और हामिद खान जो कि वुकला के इंतहाई अहम नुमाइंदे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई अहम रुकन हैं, अगरचे उनको शो कॉज नोटिस जारी कर दिया गया है उनकी रुकनीत के हवाले से, लेकिन तहाल वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन है और उन्होंने भी इस वाक़े की मजम्मत की है। बैरिस्टर असलम शेख भी सूरत हाल की मजम्मत कर रहे हैं। बैरिस्टर साहब क्या कहेंगे आप, क्या सुलह सफाई का कोई इम्कान मौजूद है आपकी जानिब से? लोग जाके माफी मांगने के लिए तैयार हैं? सूरत हाल तो पहले ही हमने कहा था, हमने तो खुले दिल से पहले ही उन्हें माफ कर दिया था। अगर यह जलती पर तेल का काम ना किया जाता तो यह मामला पहले ही खत्म हो चुका था, क्योंकि जैसे हमारे रिपोर्टर ने कहा कि दोनों ही तबकात जो है वह माशरे का अहम हिस्सा है और उनकी जो जरूरियात है माशरे का इंतहाई अहम है, इनकी वजह से अवाम सफ़र कर रही है। तो हम लोग तो पहले भी तैयार थे, अब भी तैयार हैं। सिर्फ मसला ये है कि अब जो जॉइंट एक्शन कमेटी हमारी वकला की तरफ से बनी है, अगर ये इन्होंने मुतालबा किया है कि एक जुडिशल कमीशन बनाकर इस मामले को ठंडा किया जाए और एटलीस्ट ये असर्टेन किया जाए कि साहब इस मामले को ठंडा क्यों किया जाए, मुझे तो ये बात समझ नहीं आती। आप वकला की जानिब से भी और मुअज्ज़ज़ अदालत की जानिब से इंतहाई एहतराम के साथ, इंतहाई अदब के साथ मैं ये उनसे पूछना चाहता हूँ, बींग अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, बींग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, कि किस मुल्क के कानून के अंदर ये बात लिखी हुई है कि आप जाके अस्पताल की एमरजेंसी को तोड़ दें, फोड़ दें, वहां पर मरीजों की जहां बहक हो जाए, वो लोग अपनी जानों से चले जाएं, हालात खराब हो जाएं, तीन दिन तक एमरजेंसी बंद रहे और फिर ये कहा जाए कि मामले को रफा दफा कर ले। क्यों भाई, क्यों इस मामले को रफा दफा किया जाए? क्यों ना डिग आउट किया जाए कि सारी सूरत हाल का कल्प्रिट कौन है? क्या वुगला ने यह सारी सूरत हाल पैदा की या फिर डॉक्टर इस सूरत हाल के जिम्मेदार है या फिर कोई नादीदा हाथ है? क्या कहेंगे बैरिस्टर साहब, क्या कानून के अंदर कोई सुलह सफाई की गुंजाइश ऐसी सूरत हाल में मौजूद है? यही चाह रहा हूं कि जब से आप देखें कि ये वाईडीए फॉर्म हुई है उस वक्त से इनका मेन जो मकसद होता था वो अब भी है, वो हड़तालें करना, अपने सीनियर डॉक्टर्स को ब्लैकमेल करना, हॉस्पिटल की इंतजामिया को ब्लैकमेल करना और अपने मुतालबात मनवाना। आए दिन आप देखें कि पिछले कई कई सालों से हर साल ये तकरीबन 3-4 माह तक हड़तालों में होते हैं। अब पिछले दिनों जैसे जवाद हसन साहब ने इसका नोटिस लिया और इनको जो चेयरिंग क्रॉस पर 1.5 माह से बैठे हुए थे रोड्स ब्लॉक करके, इनको उठाया और इनके मुतालबात जो है वो माने गए। इनके मुतालबात मनवाने में वकला का हाथ है, कोर्ट के अंदर इनके सारे मुतालबात को जायज़ तरीके से रखा गया कि जो नया कानून आ रहा है उसके बारे में इनके खदशात को दूर किया जाए। तो बात असल में ये है कि अगर ये दोनों कम्युनिटी इस तरह आपस में खड़ी रहेंगी एक दूसरे के सामने तो उसका नुकसान मुआशरे को होगा, उसका नुकसान पाकिस्तान को होगा, अवाम को होगा। मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं और ना पाकिस्तान के वो लोग जो टेलीविजन स्क्रीन की दूसरी जानब बैठे हैं उन्हें इस बात से गर्ज है कि आप दोनों कम्युनिटीज के दरमियान कोई फसाद होता है या आपकी सुलह होती है। मेरा सवाल ये है कि जो नुकसान हुआ वो मेरे दिए हुए पैसों से जो है वो इक्विपमेंट खरीदा गया था, ये अस्पताल हमारे पैसों से बना हुआ है और यहां पर नुकसान किया है वकीलों ने, डॉक्टर्स ने या कोई तीसरे हाथ ने, उसको डिग आउट होना चाहिए। आप सुलह करते हैं करते रहिए, आपने लड़ना है लड़ते रहिए, लेकिन जो नुकसान हुआ है वो मेरे पैसे का हुआ है। यहां पर इलाज के लिए मेरे बहन भाइयों ने आना था, यहां इलाज के लिए मुझ जैसे मिडिल क्लासियों ने आना था, गरीब लोगों ने आना था, वो तीन दिन से इलाज नहीं करवा सके, ना जाने कितने लोग जाम भाग हो चुके होंगे और कितने लोग प्राइवेट अस्पतालों के अंदर पैसे देकर पड़े हुए हैं जहां पर उनसे कसाबों की तरह ये डॉक्टर पैसे छीनते हैं। डॉक्टर के किसी इकदाम की हमने कभी ऐसी तारीफ नहीं की जब उन्होंने स्ट्राइक की, हमने हमेशा कहा कि ये इनका काम नहीं है, ये एसेंशियल सर्विसेज के अंदर आता है, ये लोग दुरुस्त इकदाम नहीं कर रहे, लेकिन हुकूमतों की आशीर्वाद रहती है इन लोगों को और फिर वो आशीर्वाद क्या रंग दिखा रही है वो हमारे सामने है। सो सवाल मेरा वहीं पर है कि कौन सा कानून ये कहता है कि आप आपस के अंदर मिल बैठे, मामला को तय कर लें और फिर ये डिस्प्यूट खत्म हो जाए और ये डिग आउट ना हो सके कि कल्प्रिट कौन था? इसीलिए मैंने पहले अर्ज किया कि जो हामिद खान साहब ने जो तजवीज़ रखी है आज मीडिया के सामने कि इसमें आप एक जुडिशल कमीशन बनाएं, उसके अंदर सर्टेन करें कि असल वकूआ कहां से शुरू हुआ और उसके दरमियान किस किस शख्स का, किस किस पार्टी का या किस किस तरफ से नुकसानात का जो जिम्मेदार है उसको ठहराया जाए, उसके बाद ये मामला जो है सामने आएगा कि असल में ये वकूए के जिम्मेदारान कौन है। खाली इस तरह जैसे आपने कहा इस तरह हट जाना इस मसले से या सुलह सफाई हो जाना इस मसले का हल नहीं है, ताकि आइंदा के लिए लाहे अमल तय करने के लिए ज़रूरी ये है
कि इस मसले को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए और ये डॉक्टर्स की जो जिम्मेदारियां हैं उनको एहसास दिलाया जाए कि उन्होंने क्या करना है, वकला की जो जिम्मेदारियां हैं उन्हें एहसास दिलाया जाए उन्होंने क्या करना है, और अगर इन पर कोई जिम्मेदारियां बनती हैं जिनमें क्रिमिनल नेगलिजेंस है, जिनमें मेडिकल नेगलिजेंस है, तो इनको इसकी सज़ा मिलनी चाहिए ताकि ये आइंदा के लिए मामला सीधे हों। अब सूरत हाल ये है कि जब तक वो जुडिशल कमीशन फॉर्म नहीं होता, जिसकी आज रिक्वेस्ट की गई है बकायदा नेशनल टीवी के ऊपर भी, उस वक्त तक तो इस हवाले से सबने कहा है कि ये एक पूरा प्रॉपर जुडिशियल कमीशन जिसके अंदर पूरी इन्वेस्टिगेशन हो इस मामले की कि ये मामला कहां से शुरू हुआ और कहां तक चला गया। और इसके भाई साहब आपको इस्लामाबाद ना लिए चले, इस्लामाबाद में भी इस्लामाबाद बार काउंसिल के सेक्रेटरी जनरल को आज तौहीन अदालत के नोटिस जारी हुए हैं और वकला तंजीमों ने जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत का बायकॉट करने का भी ऐलान किया। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर कमल शहजाद मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं कि आज इस्लामाबाद में क्या हुआ। जी कमल शहजाद, क्या हुआ आज इस्लामाबाद में, ये नोटिसेज आज जारी किए गए हैं, वजह क्या बताई गई? जी बिल्कुल राय हसनैन साहब, ये कल का मामला जो है चल रहा है, कल भी बार के सेक्रेटरी ने जो वहां पर हाई कोर्ट में रिपोर्टर हैं उनका कहना था कि जिस तरह से आप लोगों ने वन साइडिंग रिपोर्टिंग की है, अगर ऐसे ही आप रिपोर्टिंग करेंगे तो हम आपको जो है वो यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दाखिल जो है वो नहीं होने देंगे। और कल जो बार के सेक्रेटरी हैं उन्होंने जो अतर मिनल्ला की अदालत थी उससे वकला को जो है वो जबरदस्ती बाहर जो है वो निकाला था। रिपोर्टर्स का कहना था कि हमने जब तहरीक चली थी वकला की तो उस वक्त भी हमने पुलिस से मारे खाई, हमने पूरा पूरा सपोर्ट किया, हमने वो दिखाना होता है जो कैमरे की आंख दिखा रही होती है। उस कल आपने तसादम किया, आप हॉस्पिटल के अंदर गए तो हमने वही कमल। अब हालात क्या हैं, क्या अतर मिनल्ला जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत का बैकआउट कर दिया गया है? जी बिल्कुल, आज जो है वो अदालती कार्रवाई में जो मुदाखलत हुई है उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी उमर बलोच को तौहीन अदालत का शोकास नोटिस जो है वो अरसाल किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशियल की जानब से शोकास नोटिस जो है वो जारी किया गया, वकला को अदालत में पेश होने से रोका और दौरान समाज अदालती कार्रवाई में मुदाखलत जो है वो की है। शुकाज नोटिस में कहा गया जिन फाइलिन के मुकदमा अदालत में समाज के लिए मुकर्रर थे। अब कमल सेक्रेटरी जनरल का क्या कहना है, वो इस नोटिस का जवाब देंगे या वो फिर से अदालत के अंदर पेश ही नहीं होंगे, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? जी बिल्कुल, सेक्रेटरी जो जनरल हैं उनको जो इस्लामाबाद बार के वकला हैं वो उनको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। आज भी इस्लामाबाद जो है यहाँ पर वकला ने हड़ताल की है, वकला जो है वो अदालतों में पेश नहीं हुए। बाकायदा जो है वो कहा गया था कि अगर कोई वकील अदालत में पेश हुआ तो उसके खिलाफ भी जो है वो कार्रवाई की जाएगी, उसका नाम जो है वो बार से जो है वो निकाल दिया जाएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया कमल शहजाद आपका। बरसर शमशेर साहब, अब क्या कहेंगे इस सारी सूरत हाल के ऊपर, हड़ताल की जाती है उसके लिए अपील की जाती है, जिसकी मर्जी है वो पेश हो, जिसकी मर्जी है वो पेश ना हो, आप लोग तो इन्फोर्स कर रहे हैं लोगों को, आप दबाव डाल रहे हैं लोगों के ऊपर, आपने साइलिन को इस्लामाबाद हाईकोर्ट से पकड़ पकड़ कर बाहर निकाला है, इस रवैये को क्या कहें, ये कानूनी रवैया है? मामला आप देखते हैं जो कोर्ट के अंदर मौजूद है और शोकास जारी हो चुका है, तो इसलिए बड़ी एहतियात से बात करनी पड़ेगी क्योंकि इस मामले के ऊपर जो ऑनरेबल कोर्ट है वो किस तरफ लेके जाती है इसको, चूँकि तौहीन अदालत के मसाइल जो हैं पहले ही आप जानते हैं, कई दफ़ा इन मामलों को मीडिया को रिपोर्टिंग से भी रोका गया है, जब मामला सब जुडिस हो तो उसके ऊपर हमें थोड़ा एहतियात से बात करनी चाहिए। और मेरी जो सूरत हाल जो मेरी मालूमात के मुताबिक ये है कि दोनों तरफ से कन्फ्यूजन हुई है, सेक्रेटरी जनरल साहब है, बड़े सीनियर वकील हैं, वो कभी भी यह नहीं सोच सकते कि वो किसी को कोर्ट का एहतराम ना करें। मसला सिर्फ ये था कि जब पूरे पाकिस्तान में वकला तंजीमों ने हड़ताल का ऐलान कर दिया गया तो उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करवाना भी बार की जिम्मेदारी है, ताकि इम्प्लीमेंटेशन क्या बाय फोर्स करवाई जाती है, बाय फोर्स नहीं करवाई जाती, यही कन्फ्यूजन का पॉइंट है कि जहां पर बाय फोर्स करवाना, सिर्फ ये कहा जाता है अपने मेंबरान को याद दहानी करवाई जाती है, अपने मेंबरान से गुजारिश की जाती है कि एक जगह सॉलिडरिटी शो करें, इकट्ठे हो जाएं, आज अगर या इस वक्त आप अदालत में ना पेश होंगे तो उससे कम अज़ कम जो वकला काज है उसको नुकसान नहीं पहुंचेगा, अगर आप जाएंगे तो उससे नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। तो ये मामला जो जैसे कि बैरिस्टर असलम शेख साहब ने कहा कि याद दहानी करवाना मकसूद होता है, ना कि आप बाय फोर्स लोगों को अदालत के अंदर दाखिल होने से रोकें, ये किसी तौर के ऊपर भी मुनासिब रवैया नहीं है, इसे महजब रवैया नहीं कहा जा सकता, इसे पढ़े लिखे लोगों का रवैया नहीं कहा जा सकता और ना ही इसे कानून की बालादस्ती और काले कोट वालों का रवैया कहा जा सकता है। ये तो शायद किसी थड़े से उठे हुए लोगों और कम पढ़े लिखे लोगों की जो है वो रवैया हो सकता है, उनकी
کی طریقہ کار ہو سکتا ہے، اس رویے سے احتراز کرنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ حکومت کو بھی اس حوالے سے غور کرنا چاہیے کہ برادری کوئی جتنی مرضی متحد ہو، جتنی مرضی بڑی ہو، لیکن قانون کی بالادستی ہونی چاہیے۔ پاکستان کے عوام یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس نے پی آئی سی کے اوپر حملہ کیا، اس میں وکلا شامل تھے، ڈاکٹروں کی اس میں غلط تھی، یا پھر کوئی نادیدہ ہاتھ اس میں شامل ہے، جو کوئی بھی کلپرٹ ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ وقت تو ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے شیخ رشید کی، جن کی گاڑی کے اوپر، جن کی ٹرین کے اوپر گندے انڈے پھینکے گئے۔ وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو پہلے اسلام آباد لیے چلتے ہیں۔ اسلام آباد کی اسلامیہ یونیورسٹی کے اندر گزشتہ روز ایک نوجوان کو قتل کر دیا گیا۔ ایک طرف یہ باتیں کی جا رہی تھی کہ طلبہ تنظیموں پر پابندی اٹھائی جائے، سندھ میں یہ فیصلہ کر لیا گیا، جبکہ دیگر صوبوں کے اندر یہ معاملہ زیر غور تھا۔ لیکن کیا ہوا، وہاں پر ایک طالب علم کو قتل کر دیا گیا، دیگر یونیورسٹی کے اندر بھی صورتحال کافی زیادہ کشیدہ نظر آتی ہے۔ اس طالب علم کا تعلق کس سیاسی جماعت کے ساتھ تھا یا کس طلبہ تنظیم کے ساتھ تھا، یہ جانتے ہیں اپنے رپورٹر کمل شہزاد سے۔ جی کمل شہزاد، کیا واقعہ ہوا؟ جی بالکل رائے افغان صاحب، یہ آج رات جو ہے وہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ جماعت اسلامی کا اسلامک یونیورسٹی میں ایک ایونٹ چل رہا تھا، جس میں نائب امیر جماعت اسلامی جو ہے وہ بھی موجود تھے، وہ خطاب کر رہے تھے۔ این اسی وقت جو اسلامک یونیورسٹی کے دوسری طلبہ تنظیم ہے، انہوں نے وہاں پر دھاوہ بول دیا۔ سرائکی موومنٹ کے لوگ تھے غالباً؟ جی بالکل، سرائکی یونین کے طلبہ تھے جنہوں نے جو ہے وہ دھاوہ بولا، اور جس میں جمعیت علماء اسلام کے طلبہ جو ہے وہ تقریباً اسلامی جمعیت طلبہ کمل شہزاد سے ہمارا رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ اسلامی جمعیت طلبہ کا یہ پروگرام چل رہا تھا، جہاں پر جماعت اسلامی کے مرکزی رہنما لیاقت بلوچ بھی موجود تھے، اور یہ بیان کیا جاتا ہے کہ اس موقع کے اوپر سرائکی موومنٹ طلبہ کی جانب سے ایک دھاوہ بولا گیا، جس کے نتیجے کے اندر ایک طالب علم جو ہے وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، جبکہ دو طالب علم شدید زخمی ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت جماعت اسلامی کے رہنما قیصر شریف موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کل کے واقعے کی تفصیلات کیا ہیں۔ قیصر شریف صاحب، کیسے ہوا کل کا یہ واقعہ، اور لیاقت بلوچ وہاں کیا کرنے گئے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ تین دن کی ایجوکیشن ایکسپو اور بک فیئر وغیرہ اسلامک یونیورسٹی اسلامی جمعیت طلبہ کا جاری تھا، اور بڑے پرامن طریقے سے یہ سارا سلسلہ چل رہا تھا۔ اس سے دو دن پہلے سراج الحق صاحب، امیر جماعت اسلامی پاکستان، نے بھی وہ وزٹ کیا تھا۔ وہاں پر جو اسلامی جمعیت طلبہ اسلامک یونیورسٹی کے سابقین ہیں، ان کا رات آخری پلان اور پروگرام تھا، اس کے بعد کھانے کا جو ہے وہ اہتمام کیا گیا تھا، کیونکہ لیاقت بلوچ صاحب اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان کے ناظم اعلیٰ رہے ہیں، یونین کے صدر رہے ہیں، اسی نسبت سے ان کو وہاں پر دعوت دی گئی تھی۔ ان کے دور کے بھی لوگ جو ہیں ان کو دعوت دی گئی تھی، جو پہلے اسلامی جمعیت طلبہ کا حصہ رہے ہیں، لیکن جیسے یہ پروگرام شروع ہوا تو اس سے تھوڑی دیر بعد جو ہے وہاں اس پر حملہ کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں تین لوگ فائرنگ کی وجہ سے زخمی ہوئے، اور باقی جو ہیں جن پر لاٹھیاں برسائی گئیں، جن کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان طلبہ کی تعداد بھی 17-18 جو ہے وہ بعد میں سامنے آئی، جو اس وقت ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، اور ایک ساتھی اسلامی جمعیت طلبہ کے امیدوار رکن جو ہیں طفیل الرحمان صاحب، ان کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، آج ان کی نماز جنازہ۔ کیسے صاحب، یہ کون لوگ تھے جنہوں نے حملہ کیا، اور یہ اس یونیورسٹی کے اندر کیا کر رہے تھے اگر یہ طالب علم نہیں تھے تو؟ نہیں، اصل میں یہ مختلف جو کونسلز علاقائی اور زبان کی بنیاد پر بنا دی گئی ہیں، جس طرح قائد اعظم یونیورسٹی میں اسی طرح کے لوگوں کو پروان چڑھایا گیا ہے، اس کے مضمون مقاصد ہیں، اور اسی طرح وہاں سرائکی کونسل ہے، اسی طرح وہاں پختون کی کونسل ہے، اسی طرح وہاں بلوچ کی کونسل ہے۔ طلبہ تنظیموں پر کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، اور طلبہ تنظیموں کی اپنی اجازت ہے، لیکن یہ خود ساختہ کونسلز اپنے خاص مقاصد کے لیے بنا کے ان سے پھر مختلف کام لینا، یہ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہے۔ اور اسی زیادتی کا یہ لوگ طالب علم ہی تھے جن لوگوں نے حملہ کیا ہے، اس پہ تحقیق کی جا رہی ہے، اور جو ہے وہ مختلف ادارے اس پر اسلامی جمعیت طلبہ کی ایف آئی آر کی روشنی میں تحقیق کر رہی ہے کہ یہاں آیا یہ سارے طالب علم تھے، یا کہ باہر سے غیر طلبہ ناصر جو ہیں اس میں شامل کیے گئے اور ان کو سپورٹ کرنے کے لیے لوگ آئے۔
इस पर अभी कहना कबलत वक्त होगा, क्योंकि सीसीटीवी फुटेज भी जो है वो सामने आ गई है और उस फुटेज में भी देखा जा सकता है कि हमलावर जो है वो किस तरह वहां पर पहुंचे और वो किस तरह मुसल्ला थे। ये मेरा ख्याल है कि आज नमाज जनाजा के मौका पर अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक साहब ने खिताब करते हुए इस वाकये का नोटिस लेने का जो मुतालबा किया है, कातिलों की गिरफ्तारी का जो है वो। कैसे शीर साहब, आप क्या समझते हैं कि तहकीकात जिस अंदाज के अंदर की जा रही है वो काबिल इत्मीनान है, आप लोग मुतमईन है? नहीं जी, नहीं बिल्कुल, ये राय साहब मुतमईन नहीं है हम लोग, और हम पहले से भी इस चीज का तज़किरा भी करते रहे हैं, मुतालबा भी करते रहे हैं, तवज्जो भी दिलाते रहे हैं कि यूनिवर्सिटीज में इन सारी चीजों को फौरी तौर पे क्लियर किया जाए। और इससे तीन दिन पहले एक बड़ा नाखुशगवार वाकया जमात इस्लामी के रहनुमाओं के साथ मुरीद के में पेश आया, जिसमें तीन लोग जो हैं वो शहीद कर दिए गए। कल हम उनके घरों में गए ताजियत के लिए, उनके वरसा से मिले। इस तरह लगता है जैसे पूरा मुल्क जो है वो वहाँ कोई लाकानूनियत की एक लहर है, एक सजा है, और इस तरह के वाकयात जो है वो मामूल बनते जा रहे हैं जमात इस्लामी। कैसे शीर साहब, जैसे अभी आपने ये बताया कि ये कुछ इलाकाई किस्म की तंजीमें हैं, अगर ये इलाकाई तंजीमें हैं तो तहकीकात शफाफ क्यों नहीं हो रही, कौन लोग इनकी सरपरस्ती कर रहे हैं, कहीं आपका इशारा हुकूमत की जानिब तो नहीं है? देखिए, इसमें हुकूमत और बहुत सारे और अनासर जो हैं वो शामिल हो सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि जो भी अनासर हैं अब इनको बेनकाब करना चाहिए। कभी यहाँ पर मुहालिफ नारे लगाने वाले तलबा तंजीमें, तलबा ग्रुप जो हैं उनको प्रमोट किया जाता है जो पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ जुबान दराजी करते हैं, कभी वो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर अफगानिस्तान के नाम के नारे लगते हैं और पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान के। जी बहुत बहुत शुक्रिया कैसर शरीफ आपका, आपने काफी तफसील के साथ हमें अपडेट किया कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर क्या हुआ। एक जानब तलबा तंजीमों को बहाल करने की बात की जा रही है, दूसरी जानब हर तरफ लाल लाल रंग, हर तरफ लहू लहू नजर आ रहा है। आई होप कि तलबा तंजीमें, सियासी जमातें और हुकूमतें इस हवाले से गौर जरूर करेंगी कि किस तरह पाकिस्तान के मुस्तकबिल को बचाया जा सकता है, क्या तलबा तंजीमों पर पाबंदी हटाने के बाद ये वाकयात मजीद बढ़ेंगे या फिर इन पर काबू पा लिया जाएगा। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अंडे तो सभी लोग खाते हैं लेकिन अंडे खाने की भी दो किस्में हैं, एक अंडे खाए जाते हैं और एक अंडे दूसरे तरीके के साथ खाए जाते हैं जो दूसरा आपको जबरदस्ती खिलाता है। इसी किस्म का एक वाकया सरगोधा के अंदर पेश आया, जब वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद ट्रेन के जरिए सफर करते हुए सरगोधा पहुंचे तो उनकी ट्रेन के ऊपर अंडों से हमला कर दिया गया। उनकी खुशकिस्मती थी कि वो ट्रेन से बाहर नहीं आए, बसूरत दीगर उनको ये अंडे खाने पड़ते। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर मोहतसिम मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी मोहतसिम। जी बिल्कुल, जैसे ही शेख रशीद साहब ने आज सरगोधा का दौरा किया, इस दौरे कोविड जो है उन्होंने नई ट्रेन जो है उसका इफ्तिताह करना था, जिसको जो है लाला मूसा की तरफ चलाया जाना था, लेकिन जैसे ही शेख रशीद साहब सरगोधा तशरीफ लाए तो उनके डब्बे के ऊपर जो है पीपीपी के जो पीपल्स पार्टी के जियाले हैं उन्होंने जो है अंडों से उनका इस्तकबाल किया और उनके खिलाफ जो है शदीद नाराबाजी भी की गई। तो इस हवाले से फुटेज में देखा जा सकता है कि जितने भी पीपीपी के जियाले हैं वो उनके खिलाफ नाराबाजी कर रहे हैं और उनको पुलिस के जो है जवान वो उनको पीछे हटा रहे हैं, उनके मुंह जो है वो बंद किए जा रहे हैं। तो इस पर शेख रशीद ने जैसे ये सूरत हाल देखी तो उन्होंने अफियत यही जाने के डब्बे अपने डब्बे के अंदर ही रेल के डब्बे के अंदर ही जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाए। तो इस वाले से पुलिस ने एक जो है पीपल पार्टी का एक कारकुन जो है गिरफ्तार कर लिया, जिसे बाद में जो है वो छोड़ भी दिया गया। लेकिन शेख रशीद का आज का जो दौरा है वो बिल्कुल बदमजा जो है वो दिखाई दिया और कोई एफआईआर नहीं काटी गई। नहीं, कोई एफआईआर जो है खास नहीं काटी गई, लेकिन ये है कि शेख रशीद साहब को जैसे ही हालात का इल्म हुआ तो उन्होंने डब्बे के अंदर ही रहना जो है वो उसी में अफियत जानी और डब्बे के अंदर ही प्रेस कॉन्फ्रेंस। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मोहतसिम। शेख रशीद ने डब्बे के अंदर ही अपनी रेलगाड़ी के अंदर ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शायद उन्हें ये इल्म नहीं था कि अंडे दुरुस्त हैं या फिर गंदे अंडे हैं, और इस हवाले से हमारे रिपोर्टर ने भी हमें इतला नहीं दी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।